बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे खुश खांसी के बारे में कि खुश खांसी को हम घर में कैसे ठीक कर सकते हैं। अगर आपके पास डॉक्टर के पास जाने का टाइम नहीं है तो हम घर में रह के उसको कैसे ट्रीट कर सकते हैं। गले में जब भी म्यूकस पैदा होती है या कोई वायरल इन्फेक्शन हमारे गले में दाखिल होता है तो वो खांसी का सबब बनता है। इसके अलावा म्यूकस जो हमारे ऑलरेडी गले, नाक और फेफड़ों तक मौजूद होता है, जब कोई बाहर से कोई हवा के ज़रिए, कोई सांस के ज़रिए या गले के ज़रिए कुछ वायरस के या बैक्टीरिया के इन्फेक्शन के पार्टिकल हमारे बॉडी में दाखिल होने की कोशिश करते हैं तो वो म्यूकस के साथ चिपक जाते हैं, जिसको खांसी के ज़रिए फिर हमें बाहर निकालना पड़ता है। जो खांसी है ये दो तरह की होती है, एक है प्रोडक्टिव कफ और एक है नॉन प्रोडक्टिव कफ। प्रोडक्टिव कफ वो है जिसमें हमें खांसी में के साथ जो है बलगम को बाहर निकालना पड़ता है या छोटे छोटे बलगम के जो ज़र्रे हैं खांस खांस के उनको बाहर निकालना पड़ता है। और दूसरा है नॉन प्रोडक्टिव कफ, जिसमें सिर्फ हमें बार बार खांसी आती है और किसी किस्म का कोई इशू नहीं होता। खुश खांसी की वजूहात क्या है? खुश खांसी हमें एलर्जी की वजह से हो सकती है, डस्ट एलर्जी, स्मोक एलर्जी, धुएँ की एलर्जी, केमिकल से एलर्जी, किसी खुशबू से एलर्जी या खट्टी चीज़ों से एलर्जी। तो इस तरह हमें इन चीज़ों से बचना चाहिए जिनसे हमें एलर्जी होती है। इसके अलावा जो है वो मैदे का इशू हो सकता है, मैदे की तज़ाबियत का इशू। जब मैदे की तज़ाबियत जो है वो सांस वाली नाली में दाखिल होती है, जिसको GERD कहते हैं, गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज़, तो इसकी वजह से भी खांसी शुरू हो जाती है। इसके अलावा आपको पोस्ट नेज़ल ड्रिप का इशू, केरे का इशू हो सकता है, जिसकी वजह से खांसी हो सकती है। अब इसका इलाज क्या है? इसकी बहुत ही आसान सी होम रेमेडी है। आपने करना क्या है, आप 2 कप जो है वो एक सॉस पैन में पानी लें, उसको थोड़ी देर तक पानी को हल्की आंच पे बॉईल होने दें। इसके बाद आप 3 से 4 जो है वो पीस लहसुन की इसमें डाल दें, जो कि एक एंटीबायोटिक है और ब्लड प्रेशर को भी कम करती है। 3 से 4 पीस जो अदरक के हैं वो छोटे काट के डाल दें और तकरीबन 1 चम्मच का चौथा हिस्सा है वो इसमें हल्दी शामिल कर दें, जो आपके जोड़ों के दर्दों में आपको भी राहत पहुँचाएगी। इसके साथ आप 2 बैग जो हैं वो टी बैग के शामिल कर दें या आप खुली पत्ती भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसको अच्छी तरह आपने पकाना है, जिस तरह चाय को हम पकाते हैं। पकाने के बाद इसको आप एक कप में डाल लें, इसमें 1 चम्मच जो है वो शहद शामिल कर लें। इसके बाद इसको आप पी लें। इंशाल्लाह इस रेमेडी के बाद आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। आपको पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को दबा दें। और अगर फैमिली में से आपके या किसी अजीज़ को इस तरह की खांसी का मसला है और आप ये टोटका उनके साथ शेयर करना चाहते हैं तो शेयर के बटन पे जाके आप उनको लिंक शेयर कर सकते हैं। अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।